તો શરૂઆત કરીએ ધોરણ પાંચના હિન્દી વિષયના દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસના મોસ્ટ આઈએમપી પેપર સાથે પ્રશ્ન એક વાક્યો કા ગુજરાતી મેં અનુવાદ કીજે જેમના ગુણ પાંચ નંબર એક પાણીસે ખેતો કે સિંચાઈ હોતી હૈ પાણીથી ખેતરોની સિંચાઈ થાય છે નંબર બે બારિશ કે પાણીસે તાલાબમાં પાણી ભરા વરસાદના પાણીથી તળાવમાં પાણી ભરાયું नंबर त्र बच्चों ने पानी की कमी दूर करने की सोची बाड़कोए पानी की दूर करने विचार्य नंबर चार एक दिन बच्चे खेल के मैदान में इकट्ठे हुए एक दिवस बाड़को रमतना मैदान में एक नंबर पांच पूर्णमासी का चांद निकला पूनम नो चंद्र होतो प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए चार में से तीन जमुना गुण छ नंबर एक लड़के ने अशरफिया कहाँ रखी थी लड़के ने असरफिया अपने सदरी के अस्तर में रखी थी नंबर बे दुमदुमा गांव के लोग क्यों परेशान थे दुमदुमा गांव के लोग पानी की समस्या के कारण परेशान थे नंबर त्रन कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है नंबर चार हमारे देश का भविष्य कौन है बच्चे हमारे देश का भविष्य है प्रश्न त्राम कविता पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए जमना गुण पाँच अह कविता है वाँचें प्रश्नों जवाब लिखाना चाहिए नंबर एक स्वच्छता क्यों जरूरी है स्वच्छता जरूरी है क्योंकि इससे बीमारियां दूर होती है और धरती स्वच्छ और सुंदर बनी रहती है नंबर बे हमें रोज़ क्या आदत अपनानी चाहिए हमें रोज़ कूड़ा कचरा हटाना चाहिए और साफ़ सफाई को अपनाना चाहिए जिससे हमारा घर गांव और शहर स्वच्छ रहे नंबर त्राम गंदगी से क्या समस्याएं हो सकती है गंदगी से बीमारियां फैल सकती है और हमारा पर्यावरण प्रदूषित हो सकता है जिससे जीवन मुश्किल हो सकता है प्रश्न नंबर चार स्वच्छता बनाए रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए हमें नदियों और तालाबों को गंदा नहीं करना चाहिए शहर और गांव को स्वच्छ रखना चाहिए और सभी को स्वच्छता के बारे में जागरूक करना चाहिए नंबर पाँच इस कविता का मुख्य संदेश क्या है इस कविता का मुख्य संदेश है कि हमें स्वच्छ भारत अभियान को अपनाकर अपने देश को सुंदर और स्वच्छ बनाना चाहिए બે હજાર પચીસ માટે બ્લુ પ્રિન્ટ પ્રશ્નપત્ર અસાઇનમેન્ટ બ્રાન્ડિંગ અને ફોન કરી શકો છો સિત્તેર છેતાલીસ બાવીસ બાવીસ ચોપન એ નંબર ઉપર પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત શબ્દોકાર શબ્દકોષ કે ક્રમે લીખીએ જેમના ગુણ બે જોઈએ નંબર એકમાં તેમાં શબ્દકોશના ક્રમમાં गोटो तो पहला उसे कुत्ता गाजर झार बिल्ली मोर प्रश्न पांच नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्यों में प्रयोग करके लिखिए कि दो जमुना गुण बे नंबर एक सुंदर यह बगीचा बहुत सुंदर है नंबर बे बड़ा वह बड़ा आदमी है नंबर त्रन लाल सुरेखा ने लाल साड़ी पहनी है प्रश्न अच्छा समानार्थी शब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए किन्हीं दो जमन गुण बे नंबर एक वर्ष सात इस वर्ष हमारी फसल बहुत अच्छी हुई है नंबर बे सदैव हमेशा हमें सदैव सच्चाई का मार्ग अपनाना चाहिए नंबर तीन आश्चर्य विस्मय उसकी चित्रकला देखकर मैं आश्चर्यचकित रह गया प्रश्न सात विरुद्धार्थी शब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए किन्ही दो जमुना गुण बे नंबर एक चढ़ना उतरना तो गिरना उतर उतरना भी मुश्किल है नंबर बे छोटा बड़ा मेरा एक भाई मुझसे बड़ा है नंबर त्रन नीचा ऊंचा अच्छा काम करने वाला आदमी ऊंचा देख सकता है प्रश्न आठ मुहावरे का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जमना गुण बे नंबर एक शीश चुकाना विनम्र होना हमें बड़ों के आगे शीश झुकाना चाहिए नंबर बे कोमल भाव जगाना सुंदर विचार प्रकट करना फूल हमारे मन में कोमल भाव जगाते हैं नंबर त्रन गले लगाना प्रेम करना अपनाना गांधी जी ने सबको गले लगाया प्रश्न नौ सांकेतिक चिन्हों को समझकर एक वाक्य में विवरण लिखिए जमना गुण पांच जो ये नंबर एक साइकिल क्रॉसिंग नंबर बे यूटर्न नंबर तर संकीर्ण पुल नंबर चार घुमावदार मार्ग नंबर पांच साइकिल चलाना निषेध प्रश्न दस निम्नलिखित विषय पर चार पांच वाक्य लिखिए जमना गुण चार होली तो होली विषय चार वाक्य आपेला है जम्मी अ પ્રશ્ન અગિયાર નીચે દઈએ ગઈ ચિત્રક વર્ણન પાંચ વાક્ય મેં કીધી જેમના ગુણ પાંચ જે તમને અહીં આપેલ છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે